जी अस्सलाम वालेकुम। जी मेरा नाम डॉक्टर इफ्तिखार आफ्ताब अहमद है। आज हम जिस कैटेगरी ऑफ खांसी पे बात कर रहे हैं वो है एलर्जी कफ। इस एलर्जी कफ की कैटेगरी में अगर होम्योपैथी अद्वियात की बात करें, उसमें सबसे पहले जो दवा आती है वो है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम की दवा में जो खांसी की शिद्दत है वो सर्दी से एग्रावेट होती है और रात के आखिरी पैर में या मिड ऑफ नाइट में ये खांसी शिद्दत इख्तियार करती है। और इसको खांसी के दौरान इसके गले में बर्निंग की सेंसेशन होती है, जलने वाली कैफियत होती है गले में। अगर हम नेक्स्ट दवा की जिक्र करें वो है नेट्रोम्योर। नेट्रोम्योर में गले में खड़खड़ाहट और इरिटेशन रहती है और इसकी खांसी खुश्क खांसी होती है। अगर हम तीसरी दवा की अगर बात करें वो है सबाडीला। सबाडीला की खांसी मोस्टली स्नीजिंग के साथ एग्रावेट होती है, मतलब उसके जुकाम के साथ शिद्दत छींकों का एक दौरा होता है, उसके साथ मरीज को खांसी होती है। अगर हम चौथी दवा की बात करें वो है एलएम सिपा की खांसी भी नेजल इरिटेशन के साथ होती है। इसमें मरीज का डिस्चार्ज बिल्कुल वाटरी डिस्चार्ज होता है जो हलक में गिरता है और मरीज को खांसी की शिद्दत तैयार होती है। ये वो होम्योपैथी दवा है जो एलर्जिक कफ में बेहतरीन साबित होती हैं।